आश्रिता अनिरुद्ध कहाँ है? अनिरुद्ध कहाँ है? ओके चलो, साईराम डियर चिल्ड्रन, लेट अस स्टार्ट अवर मैथमेटिक्स क्लास बाय चैंटिंग ओंकार थ्री टाइम्स। ऑल ऑफ यू सिट स्ट्रेट, जॉइन योर हैंड्स एंड क्लोज योर आईज। Ram, Kushagri, what happened to you? What was that? Then what? I heard some different noise. Yes, Devna is dancing there. What happened, Devna? Ma'am, I was pushing the chair, not dancing. It is too heavy. Is it too heavy? No. No. Okay. Okay, children. Now we are going to start the class. All of you, take your notebook and get ready to write. And you have to listen me carefully. Think. Write, think, say and write. Okay, सोचना है, बोलना है, लिखना है. I will tell you. You have to take your notebook and I am also going to take my notebook. Let me to take my notebook and after that I will tell you. I will tell you, Ayushman. I will tell you. Okay, ma'am. Okay, chalo. So we are going to open our notebook. You can write it in another notebook. You can use rough notebook also. Okay. Yes, if the screen comes, you tell me. Arav, you tell me. Yes, ma'am. Yes, screen is visible. एक important बात करना है, जब हम लिखते समय, please off your unmute your mic. ठीक है, off रखना है. जब मैम पूछेंगे तब on करना है. ये तो क्या होते हैं, all the children there unmuting the mic and the sound will come. My God, it is not bearable. है ना? Indisciplined हो जाते. किसी को कुछ समझ में नहीं आएंगे. सब बच्चे एक साथ ऐसे किया था. Okay? So I think all of you understood well. Now I am going to take my notebook. Yes, my notebook is here. Can you see my notebook? Nothing yes, is written on the page. Ma'am. Thank you. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, I am going to put that date. No, ma'am, I cannot see your screen. Wait there, better you wait. Some network issue may be there. So it will come slowly. Slowly aayenge. Okay, so hame likhna abhi hai. Humne ek date dala hai. Revision likhenge abhi. Yes. Ma'am, isko likhna hai. लिखना है. सबसे पहले वी आर गोइंग टू राइट द मल्टीप्लीकेशन टेबल. ओके, टेबल का क्वेश्चन पूछेंगे. ओके, ये फर्स्ट क्वेश्चन, टू इंटू डैश इज इक्वल टू 8. Amish, you give me the answer. Amish, आप दे दो आंसर, दे दो बेटा. Then 2 4 are 8. Yes. So we have to write here 4. No. 4. Okay. So
2, 4 are 8. Next question. Ma'am, 1 minute. Look, chalo, lick them. First you put the date and we write revision, then the question. Ma'am, second question bata do. Bataya nahi na. Somebody was asked me to wait. 3 into 3 nines are, yes, 3 nines are what? Ashrita, you tell me. Ashrita, 27 correct hai? 27. Okay, very good. Next question, see. Okay, shall I continue? 4 into dash is equal to 16. 4 into 4. Or 4, sir. Okay. Agida, is it visible? The screen is visible to you? Agida? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am, the screen is visible. Okay, fine. And now this question is for Ananya. Ananya, get ready to give the answer. 5 into dash is equal to 5. What is the answer, Ananya? Ananya? Lazy ne bola hai kya? 515. So we have to write here 1. Now next question is for Hriday. Hriday, be ready. Yes, ma'am. Is equal to 60. This question's answer. And the 60. So you had to write what? I'm 10. 10. Very good. Next question hai. Dhruv Meena ke liye. Dhruv Meena, ready rehna. Sorry. Divyansh Meena, ready rehna. F question mein. Dhruv Sairam. Dhruv hai kya? Yes, ma'am. Pahle mein Divyansh se poochungi. Iske baad Dhruv se poochungi. Okay, ma'am. Divyansh Meena Sairam. Divyansh, ready raho. Answer dena hai. Saman Ghosar. Divyansh, bolo. Ma'am, 14. बोलना है, ठीक है, 14 मत बोलो, 14. हाँ, next है, draw के लिए, ठीक है? Draw ready रहना. Yes, ma'am. 14. 1 minute. Eight into dash is equal to 54. What is the answer? Eight into seven. Eight. So, how many are you getting?
64 लिखा तो गलत आंसर है, 80 लिखना पड़ेगा अब. नो मैम, आयमान आयमान के लिए. यस, रेडी रहना. देखो इसको मैंने कॉल करने के लिए बोला. कोई बात नहीं आयमान, आई हर्ड योर वॉइस, यू आर करेक्ट. ओके, बाकी सब शांति से बैठे. तो मैम कैसे पूछ सकते सबसे, ऐसे खिलाए तो मैम को समझ में नहीं आएंगे कौन बोल रहा है ना, इसलिए बारी मैडम बुलाएंगे तो बोलना बेटा, प्लीज ध्यान रखो. अभी वेदांश प्रजापति के लिए एक क्वेश्चन है. यस मैम. हाँ वेदांश प्रजापति मैम 50. ओके आराध्या, आराध्या दिस क्वेश्चन इज फॉर यू, दिस क्वेश्चन इज फॉर यू. ओके ओके मैम. Yes. What is the answer? Aradhya. 290. Aradhya, you tell me. Ma'am, 290. 290, sir. 290, sir. Okay, correct answer. नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मल्टीप्लिकेशन टेबल का हो गया. ठीक है, अब हम दूसरे देखो, इधर हम डाल दे रहे हैं तो एक स्पेस छोड़ देंगे, हम दूसरे क्वेश्चन लिखने जा रहे हैं. ये था फर्स्ट क्वेश्चन, ऐसे कर देते हो. आपको समझ में आ गया ये मल्टीप्लिकेशन टेबल का था. ठीक है, अब दूसरे क्वेश्चन हम उधर से शुरू करें, हम ऐसे वर्ड से शुरू कर रहे हैं ताकि प्रॉब्लम ना आए. ठीक है. Yes. दूसरे पेज में लिख सकते हैं? क्यों नहीं लिख सकते बेटा. 4+8 plus 2 is equal to - plus 4. इसके आंसर देना है. यस शताक्षी, शताक्षी प्लीज यू द आंसर. मैम 10+4. 10+4. Okay, very good. It is here 10. Okay. Ma'am. Yes, Rukhani, now next to your turn. Excuse me, ma'am. Yes, yes, what happened? Ma'am, Kushagri. Kushagri, you tell me what happened? मैम आप इसको ग्रुप में भेज दीजिएगा क्योंकि मैं इसको क्लास में नहीं कर पाऊंगा पूरा. क्या हुआ बेटा? मैम पूरी क्लास में नहीं कर पाऊंगा इसलिए ग्रुप में भेज दीजिएगा. अरे जा रहे क्या? यू आर गोइंग आउट ऑफ स्टेशन? नो मैम. ओके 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 ठीक है बेटा. This question is for Vedansh Kumaravan. Yes, ma'am.
इसका आंसर दे दो. यस मैम. What is the answer? Ma'am, 11. I'm 10. I didn't get it. 11? Yes, ma'am. One minute. One minute. आयुष्मान आप बताओ व्हाट इज द आंसर. टेन प्लस वन. तनिष द आंसर देखो इधर मेमोरी क्या क्या. सबसे पहले फाइव और फाइव को ऐड कर दिया तो हमें टेन मिला. बाकी जो वन है तो हमें इधर लिख दिया. इधर एट और टू प्लस किया. ये देखो ये फोर को हमने इधर दे दिया था तो एट और टू ऐड कर दिया. हाँ लिखना है. कौन पूछ रहे नहीं कौन पूछ रहे मेरा जरा पूछू मैं कौन है ये. कौन रहता है अभी पूछ रहे इनका. वाह बेटा आपके. मैं तो प्लस वाले पे ही हूँ तो आपके साथ ही कर रहा हूँ मैं तो. फिर कौन किसी ने पूछा है लिखना है क्या. चलो कोई बात नहीं. मैंने पूछा है. अच्छा आपने पूछा है. निमिष अब आपकी बारी है. निमिष की बारी है. यस मैम. Let me to type the write the question. Okay. Dash plus five is equal to eleven. Okay. जल्दी निमिष देखो क्वेश्चन क्या है. डैश प्लस फाइव इज इक्वल टू इलेवन. थोड़ा टाइम ले लो फिर भी आपको इसके आंसर देना है सोच के. सिक्स आपने बोला है लेकिन सिक्स एक की तो डैश है. ऐसी मैं आपसे पूछूंगी ठीक है. तो वन और फाइव कर सकते हैं. टू और फोर कर सकते हैं है ना. थ्री और थ्री कर सकते हैं. ये तो आपकी मर्जी है जो भी लेकिन आंसर शुड बी करेक्ट. आप बेसिक की बारी है. मैम क्या हुआ. हु इज कॉलिंग मी. मैम यशवर्धन. हाँ बोलो बेटा क्या हो गया. मैम आपने ये क्वेश्चन लिखा है फर्स्ट नंबर का प्लस वन इसमें आपने वो ये डैश बना के फिर प्लस करके फोर लिखा है फिर आपने इक्वल टू क्यों नहीं लिखा. हाँ नहीं लिखा. अच्छा ये अगर इधर भी है कि इक्वल टू है तो आप 14 लिखोगे है ना. मान लो इधर भी है कि इक्वल टू पूछा 14 लिखा दोनों को मिला. मैम लगा सकते हैं लगा तो सकते हैं. कैसे क्वेश्चन पूछ रहे वैसे ही करना एग्जाम में ठीक है. ये ध्यान रखना. मैम कैसे क्वेश्चन पूछा वैसे ही करना. इतना पूछा तो इतना ही करना ठीक है. उसको मिला के इधर मत लिखना तो 14 प्लस 4 हो जाएगा तो गलत हो जाएंगे इसलिए ध्यान से करना ठीक है. अब मैं इससे पूछ बोला बेसी इट इज फॉर यू. बेसी बोलो. फाइव प्लस थ्री. ओके फाइव प्लस थ्री इज एट. एट प्लस फोर इज ट्वेल्व सो इट इज करेक्ट.
5 plus correct. Ma'am, my answer is 2 plus 4. हाँ और भी कुछ लिखा 2 प्लस 2 प्लस क्या आएगा 6 प्लस 2 करेक्ट. हमारे पास 8 8 को भी कैसे भी दो पार्ट में डिवाइड करो तो लिखो 1 प्लस 7 लिख सकते हैं 2 प्लस 4 प्लस 4 हो सकते हैं करेक्ट है ना. तो आप सोच के लिए वेरी गुड सबको अच्छे से रुखानी इट इज योर टर्न. रुखानी पता नहीं किसकी आवाज से मुझे क्लियर नहीं आ रही है. मैंने ये आपने सेकेंड और थर्ड एक जैसे लिखे हैं. हाँ राइट कोई बात नहीं उसमें डिफरेंट अलग क्वेश्चन है ये जो बच्चे ने आंसर दिया वो मैंने लिखा ठीक है. yes, हाँ ओके. हाँ रुखानी सायरा यस मैम. मैम आपने 7 के आसपास क्या लगाया है. इधर एक डैश है फिर प्लस है फिर 7 है प्लस प्लस है तो मतलब एक नंबर दिया है. इधर जो दो साइड में नंबर्स पता नहीं कहाँ खो गया है. सो यू हैव टू फाइंड आउट एंड टेल मी. रुखानी इट इज योर टर्न. Yes, ma'am. And 3 plus 4, 7. 3 plus 4, 7. 3 plus? Okay, up there. 3 plus 3, correct? Okay. अभी मुझसे एक और बच्चे से पूछे. देवना, is it correct? 3 plus 3? Devna, you tell me. 3 plus 3 is correct? Devna. Devna. No, then what is the answer? First will come 3 and the last will come 3. And so means here 3 and here also 3. Is it correct or not? It is correct. Ah, correct. और भी हम लिख सकते हैं. व्हाट आर द अदर कॉम्बिनेशंस. और भी कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं. सिक्स में हम लिखेंगे कॉम्बिनेशन बनाया. देखो हम पहले सिक्स फिंगर्स लिया. 1 प्लस 5 हो गया 2 प्लस 4 हो गया 3 प्लस 3 हो गया है ना. ऐसे कॉम्बिनेशन आप बना कर लिख सकते हैं. मैम मैंने एक अलग कॉम्बिनेशन बनाया. बताओ कौन सा लिखा. तो लेकिन मैंने बीच में 7 दिया है ध्यान रखना. एक नंबर मैडम ने दिया है. हाँ ये ध्यान रखना. अगर मैंने तीनों डैशेस छोड़ दिया तो आप कैसे कर सकते. लेकिन मैडम ने ये बोला यही नंबर के साथ ऐड करना है. एक कंडीशन रखा है. मैं आपको फ्री नहीं छोड़ा था. तो आपको एक आपको क्या करना है 7 है तो 7 13 से बाकी कितना उसको डिवाइड करोगे ध्यान रखना ठीक है. अब जयंती की बारी है. जयंती सायरा जयंती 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 सायरा जयंती. मैम फिफ्थ का मैंने अलग कॉम्बिनेशन बनाया है. आप कैसे बनाया बता. मैम 4 प्लस 7 प्लस 2 इक्वल टू 13.
करेक्ट करेक्ट, क्योंकि सेवन तो लिखा आपने, वेरी गुड। देन एक देखिए सेवन को छोड़ के उसके मन से गया, तो जो ऐसे बीच में एक नंबर दिया तो उसको देके ही करना पड़ेगा। अगर तीनों डैश लिख दिया तो देव ने सही किया है, आंसर भी सही है, लेकिन इधर एक कंडीशन दिया था ना, मैम ने बोला तीनों में से एक नंबर सेवन है तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। चलो जयंती इज नॉट इन द क्लास, यस मैम। जयंती दिस क्वेश्चन इज फॉर यू। वन डजन ऑफ बनानास इज इक्वल टू डैश बनानास। मैम बोलो मैम, इसका सीरियल नंबर तो वन होगा ना। चलो कर दो इधर भी वन। ओके कर देती हूँ, कर दिया। ओके हम सेपरेट किया। मैम एक मिनट रुक जाओ, मैं तो रुक गई, मैं तो रुक गई, जयंती के आंसर के लिए मैं वेट कर रही हूँ। मैम जयंती 12, 12 सही है क्या परिधि? 12 सही है, बताओ जल्दी। कोई नहीं बोल रहा है, देखो मैं कैसे आगे बढ़ू, आप बताएंगे तो मैं लिखू। Correct. One dozen means 12. Okay. So we are going to write it here 12. Ma'am. Yes. Ma'am, जो वन डजन का बनाना ऑफ वो जो अपने बीच में इक्वल्स टू मैम वन डजन का मतलब क्या है? What is the meaning? How many units are there in one dozen? आपने जो डजन लिखा है ना उसका एन मिट गया है, मिट गया, मिट गया, मुझे तो दिख रहा है। ये देखो डी ओ इजेड ई एन, अब दिख रहा है, अब दिख रहा है, दिख रहा है। हाँ तो कुछ प्रॉब्लम हो गया होगा। हाँ ठीक है, थ्री डजन्स डजन्स ऑफ बैंगल्स। मैम आपने ये थ्री बोला तो आप इसमें थ्री टू लिखा आ रहा है। Okay. Let me to save it. चलो थ्री डजन ऑफ बैंगल, अरे आपके लिए दिक्कत होगी। चलो चलो रहने दो, रहने दो, ये नहीं करना। मैम 36, हाँ ठीक है 36 है। मुझको ट्वेल्थ टेबल आती है। हाँ ये देखो मैं इधर से काट रही हूँ, 36 लिखू मैं, सबको पता है इसका मतलब यही है 12 + 12 + 12 भी कर सकते हैं। मम्मी 30 की टेबल आती है। हाँ ठीक है, ये 12 की टेबल में आएंगे 12 30। तो लेट मी टू राइट हियर, मैं बस एक मिनट रुक जाओ, मुझे उसका आंसर लिखना है। लिखो जल्दी, चलो अब प्रियांशु के लिए एक क्वेश्चन है, प्रियांशु रेडी रहना। प्रियांशु सायरा, यस मैम। टू पेयर्स ऑफ इयररिंग्स। मैम ये सब लिखना है। कौन पूछ रहे?
मैम सर्वा अभी अब तक एक मिनट में सर्वज्ञ से बात करूं, सर्वज्ञ अभी तक एक भी शब्द नहीं लिखा है क्या? मैम लिखा है तो आपको लिखना है। ओके मैम मैम आप व्हाट्सएप पे भेज दो, मैं पूरा नहीं कर पाऊंगा। मैम आप व्हाट्सएप पे भेज दो ना मेरे। ओके प्रियांशु आप आंसर दे दो। मैम टू पेयर्स ऑफ इयररिंग्स भेज देना। अभी लिखो पहले क्लास में आप क्या कर रहे थे। मैम मैंने मैं तो 3 dozen ऑफ बैंगल्स पे हूँ, अभी ये 2 pairs लिख रहा हूँ। हाँ ठीक है अभी इतना ही दूंगी। अभी मैं प्रियांश से पूछ रही हूँ, प्रियांश इसका आंसर दो। प्रियांशु नहीं बोल रहे तो एक काम करो राधा बोलो आप आंसर दे दो बेटा। आरव आप बताओ बेटा। यस मैम। टू पेयर्स ऑफ इयररिंग्स मींस मैम फोर। फोर ओके बस मैं इतना ही लिखवा रही हूँ। ठीक है इयररिंग्स का उल्टा भी पूछ सकते हैं, फोर इयररिंग्स मींस डैश पेयर्स ऑफ इयररिंग्स, तो हम उधर लिखेंगे टू पेयर्स। चलो आप लिखो सभी बच्चे लिखे। कुशाग्र क्लास में है। वर्क इज डन। वेरी गुड कुशाग्र इज देयर इन द क्लास। डिड यू कंप्लीट द वर्क। मैम माय वर्क इज डन। डन वेरी गुड वेरी गुड चिल्ड्रन। माय वर्क इज डन मैम। ओके नाइस चिल्ड्रन। ओके कीप क्वाइट कीप क्वाइट। मैम माय वर्क इज डन। मैम बस मेरा क्वेश्चन रह गया वो माय वर्क इज डन। कोई बात नहीं अब लिखो माय वर्क इज डन। अब कोई नहीं बोलेगा क्वेश्चन रह गया माय होमवर्क इज डन। वेरी गुड आई हर्ड। बेटा जल्दी लिखो 2 questions हो ही जाएगा, 8 minutes और है आराम से लिखो। मैम माय वर्क इज डन। वेरी गुड। अभी किसी को भी इसके रिलेटेड कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। अभी मैं इसे मैम माय वर्क इज डन। मैम आशीष मैम अब मैं किससे साईराम चिल्ड्रन अभी मैं एक क्वेश्चन पूछने जा रही हूँ किससे पता है वैष्णवी से। वैष्णवी साईराम बाकी सबके माइक ऑफ रहेंगे। वैष्णवी साईराम वैष्णवी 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 के तौसीफ साईराम तौसीफ यस मैम तौसीफ मैं एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ। 16 सॉक्स सुनिए 16 सॉक्स इज इक्वल टू डैश पेयर्स ऑफ सॉक्स सोच के बताओ। 16 को लेकर कितने पेयर्स बना सकते हैं। मैम 8 किसने बोला है। आयुष्मान बोला। आयुष्मान नाम चेंज किया मैं तौसीफ से पूछ। तौसीफ बोलो मैम 8 8 करेक्ट है। यस मैम। ओके यशवर्धन साईराम 18 अब यशवर्धन से मैं पूछ रही हूँ। 8 8 shoes is equal to dash pairs of shoes मैम
देखते हैं तो कितने पेयर्स बने। मैम फोर। फोर करेक्ट आंसर। मैम आई हैव डन। नाउ तारुष आपसे पूछ रहे हैं। तारुष यस मैम। टेन पेयर्स ऑफ anglets means file. 10 pairs of anglets is equal to dash anglets. How many? Ma'am, what? 10 pairs of anglets. Sumir, aap batao. 10 pairs of anglets. Ma'am, 20. 20. 20 what? 20 what? Ma'am, anglets. Anglets. Koi baat. Wednesday koi, Tuesday ka class hai. Mere paas rakho. Okay, now Sumir Saira. Go beta, go. Two twos are. Two twos are eight. Sumir, two into two. Four. Two sir, Sumir. Four man. Okay, four. Stress, 9 8s. Stress. Stress is not in the class. Rhythm, 9 8 sir. Yes, ma'am. 9 8s. 9 8s. 9 8 is 72. Correct. Ma'am. Yes, Becca. Ma'am, Kushag. Kushag. What happened, Kushag? मैम आपने एक बार मेरे चांस के लिए मेरा नाम बोला था और आप भूल गए। ओके ओके यस सॉरी कुशाग दिस इज योर टर्न यू टेल मी। 8 8s आर 64 करेक्ट आंसर वेरी गुड। परिधि साइना परिधि माधव मैम हाँ 3 4 सर 3 4 सर माधव बोलो माधव की आवाज थी ध्रुव रुको बेटा माधव को बोलने दो। ये कौन है उठ कर गया पानी शूट कर गया था नो मैम हाँ और कोई उठ कर गया था ये थ्री फोर द ट्वेल्व ओके करेक्ट आंसर ओके नेक्स्ट दृष्टि दृष्टि राजपूत सायरा दृष्टि फाइव सर फाइव इंटू फाइव फाइव इंटू टेन अच्छा दिव्या आप बताओ बेटा फाइव फाइव सर 35 5 5 sir 25 5 5 sir 25
25 दृष्टि ने प्लस कर दिया, 5 प्लस 5 कर दिया है ना, इसलिए 10 मिला। ओके अनाबिया, अनाबिया 7 ट्रीज आर, टाइम इज अप। मैम कैन डेजी, डेजी यू टेल मी अभी मुझे अनिका से बात करना। अनिका सायरा, अनिका अनिका नहीं तो अंतिम आंसर देना, अंतिम 7 सर। मैम 7 वेरी गुड। सो चिल्ड्रन टुडे वी आर गोइंग टू स्टॉप द क्लास, don't leave the class, I want to take the attendance, you have to leave the class only after Shanti Path, okay? Shanti Path ke baad please kar dijiye, main screenshot leke likh lunga, let me too, okay? Is it clear? Dikh raha kya, dikh raha? Ma'am le liya screenshot. Okay Kushagri, did you complete the work? Yes. Yes, ma'am. No? Okay. Yes, ma'am. Okay. Sarvagya, did you complete the work? Sarvagya? Yes, ma'am. Okay, so no need to send it. Okay, children. Now we are going to stop the class by Shanti Path. Let me to stop sharing. Bye.